तो आप देख सकते हैं जो हमारा पंखा में जो मेन प्रॉब्लम था वो हमारा सॉल्व हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हमारे सामने एक टेबल फैन यहाँ पे रखा हुआ है, देखिए। तो ये जो टेबल फैन देखिए यहाँ पर मैं सप्लाई दे रहा हूँ, देखिए। इसमें सप्लाई देने के बाद जो मेन प्रॉब्लम क्या आ रहा है तो मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाता हूँ, देखिए। यहाँ पर सप्लाई देने के बाद देखिए यहाँ पर सीरीज लैम्प जो है वो हमारा पूरा यहाँ पे ग्लो कर रहा है। इसका मतलब जो हमारा फैन है वो हमारा सही है, लेकिन फैन के अंदर से हमारा जो हमिंग साउंड वो निकलता है, लेकिन हमारा जो फैन है वो हमारा रन नहीं करता है। तो देखिए यहाँ पर पहले हम किस चीज़ को टेस्ट करेंगे, देखिए यहाँ पर जब भी आप हमारा टेबल फैन से हमिंग साउंड निकल रहा है तो अब हम इस चीज़ को टेस्ट करेंगे जो हमारा टेबल फैन वो तो हमारा जाम तो नहीं। तो पहले हम इस चीज़ को कंफर्म करेंगे, देखिए। इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए इसका जो ऊपर की ढक्कन है इसको हम पहले निकालेंगे, देखिए। तो इस टाइप से हम इसका ऊपर की ढक्कन को हम पहले निकाल देंगे, कि मैंने यहाँ पे निकाल लिया। अब यहाँ पर हाथ से यहाँ पे घुमाएंगे, देखिए। ये हमारा दिखने में यहाँ पर जाम लग रहा है, देखिए। देखिए आप देख सकते हैं ये हमारा मतलब अच्छे से घूम नहीं रहा है। तो इसमें हमारा जो इसके ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में दोनों साइड में एक दो दो यहाँ पे बुशिंग लगा होता है। इन दो बुशिंग के अंदर से अंदर में जब यहाँ पे बाली ऐसे कुछ भी इसमें कुछ भी चला जाए तो इसके कारण से ये जो बुशिंग है वो जाम हो जाता है। तो इसको हम ओपन करके इसकी जो बुशिंग है इसमें हम थोड़ा सा ग्रीस करेंगे। इसके बाद हमारा प्रॉब्लम जो है वो हमारा सॉल्व होना चाहिए। तो इसमें पहले हम देखिए यहाँ पर इसका जो पंखा है इसको पहले निकाल देते, देखिए। पंखे की साइड में एक स्क्रू यहाँ पे लगा होता है, देखिए। तो हमें ऐसे पंखे को यहाँ से निकाल लेना, देखिए। मैंने यहाँ पे निकाल लिया, देखिए। तो अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक स्क्रू और यहाँ पर एक स्क्रू, मतलब यहाँ पे 4 स्क्रू लगा होता है, देखिए। तो हम पहले इसके जो नीचे की साइड में जो कवर लगा हुआ है इसको पहले निकाल देंगे, देखिए। तो सर सुरेंद्र थे इसके पीछे की साइड की जो कवर लगा हुआ है इसको हम पहले निकाल लेंगे, देखिए। तो देखिए यहाँ पर मैं अच्छे से यहाँ पे जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ, देखिए। इसका जो बैक साइड में देखिए यहाँ पर मतलब यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे मॉइस्चराइजर आ गया। तो इसको पहले हम अच्छे से साफ़ करेंगे, देखिए। साफ़ करके तो यहाँ पर इसका जो शाफ्ट है इसमें हमारा एक बुशिंग लगा होता है, इसमें हमारा जो जाम आता है तो इसमें हम प्रॉपरली ग्रीस कर देंगे। इसके बाद जो मेरा प्रॉब्लम है वो सॉल्व होना चाहिए। इसको हम पहले यहाँ पर 4 नाट लगा हुआ है इसको निकाल के मैं चेक करूँगा। तो अब यहाँ पर 4 स्क्रू को पहले हम निकाल लेंगे, देखिए। इसमें 4 नाट लगा होता है, देखिए। तो अब यहाँ पर इस वाले क्लिप को हम निकाल लेंगे, देखिए। इसमें कौन सा स्क्रू बचा है, ये वाले स्क्रू यहाँ पे बचा हुआ जो कैपेसिटर की साइड में हुक में लगा हुआ, देखिए।
क्योंकि यहाँ पर मैंने चारों स्क्रू को यहाँ पे प्रॉपरली निकाल लिया। अब यहाँ पर कैपेसिटर को साइड में रखेंगे और इसका जो बैक साइड का जो ढक्कन है इसको हम निकालेंगे ऐसे देखिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पे निकाल लिया। अब कहाँ पे हम ग्रीजिंग करेंगे, जो यहाँ पे बुशिंग लगा हुआ है देखिए इसमें हम प्रॉपरली यहाँ पे ग्रीस कर देंगे। और सेम उसी की तरह यहाँ पे सामने भी एक यहाँ पे बुशिंग लगा हुआ था देखिए, यहाँ पर इस वाले साइड में भी हम यहाँ पे ग्रीस करेंगे देखिए। तो इन दोनों साइड में ग्रीस करने के बाद का जो हमिंग साउंड की जो प्रॉब्लम है वो हमारा सॉल्व होना चाहिए। हम यहाँ पे ग्रीस कर देंगे। तो इसकी शाफ्ट में थोड़ा सा हम यहाँ पे लगाएंगे। अब यहाँ पर सेम उसी की तरह हम फ्रंट साइड में लगा के इसको फिटिंग करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने प्रॉपरली यहाँ पर जो अंदर की शाफ्ट इसको भी बाहर निकाल लिया। अब यहाँ पर प्रॉपरली साफ करके इसका जो बुशिंग और सारे चीज़ को फिट करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हमारा जो टेबल फैन है वो हमारा रन कर रहा है या फिर नहीं। तो इस चीज़ को मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप देखिए यहाँ पर मैंने प्रॉपरली ग्रीजिंग करने के बाद मैंने इसको इसका जो मोटर की साइड की जो मैंने इसको प्रॉपरली फिट कर लिया। अब यहाँ पर टेम्पोररी में आप लोगों को सप्लाई देके आप लोगों को दिखा देता हूँ जो हमारा जो पंखा है वो हमारा घूम रहा है या फिर नहीं। तो इस चीज़ को मैं आप लोगों को कन्फर्म कराता हूँ देखिए। तो देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को इसका पंखे की जो नाट है इसको मैंने टाइट नहीं किया। ये भी मैं आप लोगों को एक बार चला के दिखाता हूँ देखिए। तो हम सीरीज में चलाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा पंखा है वो हमारा बिल्कुल स्मूथली यहाँ पे घूम रहा है देखिए। तो आप देख सकते हैं जो हमारा पंखा में जो मेन प्रॉब्लम था वो हमारा सॉल्व हो चुका है। तो चलिए आज के लिए इतने, मिलते हैं आने वाले वीडियो के साथ।